पास कर गया केड़ी क्लास विच है केड़ी जमात विच सुनी हां सुनी गाना सुनी गाना सुनाई से वाह सुना जी गाना सुना कित्थों दा मैं असा एक किलां जाली थे ओ निक्की जी एक बाजी बैठी हुई है 3 2 1 बैवन जो चलो बाहर कित्थों दा मैं असा एक किलां जाली थे कित्थों दे किलां जाली दे अच्छा तेरे नाल कौन है क्या गिन से शापर या जूस मैं जूस जूस गिन से ठीक है चल हुन नाच सुना ए मेरे प्यारे बाबा जान मेरे ए नाच तो नहीं अरमान हाँ? है अरमान मैं पढ़ूंगा हाफिज कुरान ये दुआ है माशाल्लाह बहुत अच्छे है अशफाक वास्ते ताड़ियों में जाओ जी बार बाजी तू हो रहा अब पाकिस्तान गद्दी बनी हो रहा क्या गिन से क्या नाम है हादिया क्या गिन से हैं जूस या शापर गिन से हैं चल शापर ले वंज जुत्ती गाते बाहर ओ निक्की जी एक बाजी बैठी हुई है आखिर ते बिल्कुल आखिर ते हाँ ए एक और है गलो ना तो होंदी है कहीं को आजा बाजी तुम ही आ क्या नाम है सारिया क्या गिन से जूस या शापर चा शाबाश खुद दे रही शाबाश तालियां आसमा के लिए कोई बच्चा उठेगा नहीं सबको मिलेंगे चले आसमा एक बच्चे को ये शापर पकड़ाते जाए एक बच्चा आएगा इधर से जाना है आगे से शाबाश इन बच्चों को पीछे बिठा के रखें इनको जरा पीछे करें एक